हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो K12 X 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड, हाउ टू ऑफ। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड के साउंड को बंद करना चाहते, परमानेंटली आप कीबोर्ड के साउंड को ऑफ करना चाहते, डिसेबल करना चाहते, तो आप कैसे करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो गाइस आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड सेटिंग्स में आपको नीचे में एडिशनल सेटिंग्स ओपन कर देना है। एंड यहाँ पे आपको कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड के ऑप्शन पे जाना है एंड मैनेज कीबोर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करके जीबोर्ड एप्लीकेशंस को ओपन कर दीजिएगा। जीबोर्ड पे आप क्लिक कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आपको प्रीफरेंसेस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपको नीचे में साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन दिया जाता है। तो गाइस अगर आपके फोन में यह ऑप्शन इनेबल होगा तो आप इसे स्टेप से डिसेबल कर दीजिएगा, ऑफ कर दीजिएगा, तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड ऑफ हो जाएगा। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।